पहले से 3 बार लगातार देखे आया। ये देखो ये हाँ, ये तो पास में है एकदम, 3 बार कूद चुके हैं, अभी तेल भी निकले। ये तेल, ये लंबा टाइप है, इसी तरफ आ रहे हैं, शिप की तरफ। ये देखो इसका मुंह कितना बड़ा है, मुंह है ये। ये यही एकदम, ये मिलने आया एक तो तेल निकल जाएगा। ओह ग्रेट, अब कहाँ, एक बार और निकल जाएगा। अब शिप के नीचे चले गए। तब से मैं बुला रहा हूँ, 10 तब से इशारे। वो तो ये सामने है, एकदम सामने, ये सामने है। तुम लोग जाओ सामने। वो